बंदर और उसका बच्चा अपनी झोपड़ी की ओर जा रहे थे। तभी अचानक आसमान से एक बाज आता है और बंदर के बच्चे को अपने पैर से पकड़कर उड़ा ले जाता है। ये सब देखकर बंदर रोते रोते तुरंत अपने दोस्त जटायु के पास जाता है। जटायु सब समझ जाता है। अब जटायु निकलता है अपने दोस्त के बच्चे को ढूंढने। जटायु एक ऊंची पहाड़ी पर जाता है। वहीं बाज का घोंसला था। जटायु को बच्चा दिख जाता है। बाज और जटायु के बीच लड़ाई होती है। इसमें जटायु बहुत घायल हो जाता है लेकिन बाज को हरा देता है। अब बंदर का बच्चा जटायु के ऊपर बैठता है और उसे अपने घर वापस छोड़ने जाता है। जटायु बंदर के बच्चे को सुरक्षित उसके घर पर छोड़ देता है। घायल जटायु के लिए किसी ने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।